दोस्तों, कैसे हो आप सब। देखो लुधियाना में कितनी ज़ोर बारिश हो रही है। देखो कितनी हवा चल रही है। आप सब देख सकते हो कितनी बारिश हो रही है। कितना पानी पानी हो गया है। बारिश किस किस को पसंद है, लाइक करें, कमेंट करें। मुझे तो बारिश बहुत पसंद है। आप सब बताइए, आपके वहाँ भी बारिश हो रही है। हमारे लुधियाना में तो बहुत बारिश हो रही है। अभी तो फिर भी घट है पहले से, पहले बहुत ज़्यादा हो रही थी।